like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for. So hey guys, assalamu alaikum. Finally we are back with another vlog. तो यार काफ़ी दिन बाद व्लॉग बना रहा हूँ, आप लोग सपोर्ट भी नहीं करते इस वजह से। तो यार आज हम गाड़ी आज सर्विस करवानी है हमें, civic X। तो चलते हैं, आपको दिखाते हैं। बस अच्छा सा कंटेंट भी मिल गया है, तो बिना आपको दिखाते हैं। फक। तो यार सपोर्ट किया करो आप भाई को, कि भाई भी आपके लिए कुछ नया लाए, कुछ नया करे, अच्छे अच्छे कंटेंट लाए। आप सपोर्ट करोगे तो दिल भी हमारा करेगा कि आपके लिए वीडियोस बनाएं, कुछ भी करें। तो यार भाई को सपोर्ट आप किया करें, भाई भी आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस लाएंगे। और बाकी चलते हैं सामने ये सर्विस स्टेशन, वहाँ सर्विस करवाते हैं गाड़ी को जैक में खड़ी करके। फुल गंदी हुई है, देख सकते हैं आप, मिट्टी शिट्टी लगी हुई है। दिखाते हैं आपको बाकी का आगे का सी, इसका अपना ही लेवल है यार, बड़ा मज़ा देती है चलाने में। गारंटी में इतना मज़ा नहीं देती जितना ये देती है। गारंटी मेरी चलाई हुई है, लेकिन नहीं है इसका ग्रिप, इसकी ब्रेक माशाल्लाह। बाकी और सुनाओ, ठीक ठाक फिटफाट मज़े में कैरियर। भाई को सपोर्ट करो ताकि भाई आपके लिए अच्छा अच्छा कंटेंट ला सके। वीडियो बनाने का भी एक हमारा भी दिल कहे कि भाई हमें सपोर्ट मिल रही है, हम भी वीडियो बनाएं। सपोर्ट ही नहीं करोगे तो आप कहाँ से वीडियो हम बनाएंगे? प्यार ही नहीं दिखाओगे तो कौन आपको रिस्पॉन्स देगा? सही बात है ना, सपोर्ट किया करो। ये आ गई है सर्विस स्टेशन, यहाँ से हम करवाएंगे गाड़ी सर्विस। Watching where I step, still hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spend all my जेक पे लगानी थी, मैं सुबह उठाऊं। जी आप देख सकते हैं कि सर्विस हो रही है सिविक। बस आगे वहाँ शोर है, आपको आवाज़ नहीं आएगी इस वजह से। Yeah, everybody knows
knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off as friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold. कार वॉश हो गई है, बस अब इसको कपड़ा शपड़ा मारेंगे, गए रोटी शोटी खाने। तो यार आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को लाजमी दबा लें, क्योंकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। एंड जॉइन द शाज़ेब व्लॉग्स। बाकी ये सर्विस कपड़ा शपड़ा मार ले तो आगे का सीन आपको हम दिखाते हैं। ये फाइनली गाड़ी हमारी वॉश हो चुकी है, देख सकते हैं चमक गई बिल्कुल। तो यार अब हम जा रहे हैं घर। ज्वाइन द शाज़ेब व्लॉग्स। एंड आपने मेरे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो वो भी लाजमी कर लें, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा।